أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. محترم حضرات، بزرگو، دوستو، عزیزو، ماں اور بہنوں، چھوٹے بچوں، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو ہم تمام کا خالق ہے، مالک ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہے جو بندوں کو یہ مختلف مواسم عطا کرتا ہے. یہ رمضان کا موسم تھا جس کا انتظار ہم نے کیا، جس کی آمد کی بہت خوشخبریاں ہم نے سنی، اور اس کا ایک بڑا حصہ ہم سے رخصت ہو چکا ہے. لیکن ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت ہی ایسے بھی لوگ ہیں جن کو رمضان کی آمد کا احساس ہی نہیں ہے. ابھی کچھ لوگوں سے میں نے ملا، بولا کہ صاحب آپ دکھتے نہیں ہیں. بولا کہ میں گھر سے باہر نکلتا نہیں ہوں. ارے کب تک نہیں نکلیں گے، کب تک نہیں نکلیں گے، ایک دن زبردستی نکالے جائیں گے. ارے آدمی نکلے، جب اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے، مسجدیں کھلی ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی عبادت گاہوں کو آباد کرے. جب عبادت گاہیں بند ہوتی تھیں، لاک ڈاؤن کا زمانہ ہوتا تھا، تو تب تو گھر میں بیٹھ جاتے تھے. تو گھر میں بیٹھنے سے کوئی موت سے بچ نہیں سکتا. اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جہاں کہیں تم ہو، موت تمہیں آ کر پکڑے گی، چاہے تم بروج مشیدہ مضبوط قلعوں میں بند کیوں نہ ہو، لیکن موت وہاں آ کر بھی تمہیں دبوچ لے گی. بہتر ہے کہ سجدے میں موت آ جائے، اللہ کے گھر میں موت آ جائے. تو دوستو عزیزو، اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے، کرم ہے، جس نے رمضان کے روزے، رمضان کے یہ راتیں، رمضان کے یہ دن جو ذکر الہی کے ہیں، قیام اللیل کے ہیں، تراویح کے ہیں، اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو عطا فرمائے. اور خاص کر آج سے یہ رمضان کا آخری عشرہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے جو 20 راتیں ہوتی تھیں رمضان کے، اس میں سوتے اور جاگتے بھی تھے، لیکن آخری 10 راتوں کے تعلق سے کہا احی اللیل کلہ، ساری رات جاگتے تھے، ساری رات جاگتے تھے. اور یہاں تک کہا کہ پورے جو بھی بچہ جاگنے کے قابل ہوتا اسے جگاتے تھے، اسے جگاتے تھے. اور یہاں تک کہتے تھے ایقظوا صواحب الحجرات، وہ کمروں میں سونے والیوں کو جگاؤ، اپنی بیویوں کو جگانے کی بات کہتے تھے. یہ 10 راتیں. اب یہ 10 راتیں جگانے کے لیے بھی کیا کیا نخرے کرنے پڑتے ہیں، نماز کا ٹائم بدلنا پڑتا. ہاں ہمارے پاس تو یوزول ٹائم ہے، بہت سارے مسجدوں میں 10 بجے، ارے ٹائم شروع ہوتا ہے سورج کی غروب ہونے کے بعد سے. اتنے نخرے، اور وہ بھی لیلۃ القدر کو تلاش کرنے کے لیے. آدمیوں کو ٹائم بدلا جائے، ٹائم بدلنا پڑتا ہے، چائے پلانی پڑتی ہے، او سبحان اللہ کیا کیا کرنا پڑتا ہے ان کو جگانے کے لیے. آدمی کو احساس کرنی چاہیے لیلۃ القدر کے لیے آپ جاگ رہے ہیں، تو آپ ٹائم بدلتے کیوں ہیں؟ جو روزانہ 8:30 بجے عشاء کی نماز ہوتی ہے، 8:15 بجے ہوتی ہے، تو ٹائم بدلنے کی ضرورت کیا ہے؟
जागने वाले को टाइम बदलने की जरूरत नहीं है। बहरकैफ दोस्तों अजीजों, हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि जिसने ये आखिरी अशरा हमें अता फरमाया। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है, अयकिदु सवाहिबल हुजरात, यानी कमरे वालियों को जगाओ ताकि वो भी अल्लाह ताला की इबादत करें। और ये वो मौका होता था कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी और दामाद के घर जाते थे और कहते थे अला कुमा फसल्लिया, ए अली और फातिमा उठो नमाज पढ़ो। ये 10 रातें ऐसी हैं जिसमें हम लैलतुल कद्र को तलाश करते हैं। फिर कहा कि इसकी ताखरातों में तलाश करो और फिर कहा कि आखिरी 10 रातों में तलाश करो, जैसे हदीस के अल्फाज हैं। तो ये 10 रातें आपकी और मेरी जिंदगी में बड़े अहम हैं। अगर किसी ने अपने जकात अदा कर दिए हैं तो नफली जकात अदा करें, अल्लाह के राह में दें, जितना दे सकते हैं दें। जकात तो आपको देना ही है, वो तो आपके माल का मैल है। अगर आप वो नहीं देंगे तो आपका माल सारा वो बिगाड़ देगा, वो कंज है, वो खजाना बन जाएगा। अल्लाह ताला ने कहा वल्लदीना यकनिज़ूना अज़्ज़हबा वल्फिज़्ज़ता वला युन्फ़िकूनहा फी सबीलिल्लाह फबशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम यौम युहमा अलैहा। जैसे अल्लाह ताला ने कहा कि जो लोग खजाना बनाते हैं, खजाना बनाते हैं, पैसा जोड़ जोड़ के रखते हैं, सोना गिन गिन के रखते हैं, उन लोगों को ये बात बता दीजिए वला युन्फ़िकूनहा फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करते, फबशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। यौम युहमा अलैहा फी नारि जहन्नम फतुक्वा बिहा जिबाहुहुम व ज़ुहूरुहुम हाज़ा मा कनस्तुम लिअन्फुसिकुम फ़ज़ूकू मा कुंतुम तकनिज़ून। अल्लाह ताला कहेंगे कि उस माल को गर्म करके उसके चेहरे पर दागा जाएगा, कहा जाएगा हाज़ा मा कनस्तुम, ये वो खजाना है जो तुमने जमा करके रखा था। दोस्तों अजीजों, मैं नहीं समझता कि एक मुसलमान जिसके पास 85 ग्राम सोना हो और चांदी हो 580 पर 5 ग्राम और वो सोने और चांदी की जकात न देता हो, ऐसा तो नहीं हो सकता। हम लोग सारे जकात देते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जब आखिरी अशरे में आए हैं तो आप ज्यादा से ज्यादा आप खैरात करें, नफली सदका दें ताकि हम अल्लाह ताला को राजी कर सकें। अब ये दिन है जो हमसे रुखसत हो रहे हैं। आखिरी अशरा जब आता है तो इसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थोड़े करने के काम होते हैं, तो इसमें हम क़ियामुल लैल का एहतमाम ज्यादा करते हैं, ज्यादा तहज्जुद पढ़ते हैं। तहज्जुद बोलिए, क़ियामुल लैल बोलिए, तरावीह बोलिए, सब एक ही नाम है, एक ही नाम है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितने भी दिन क़ियाम किया है, रात के हर हिस्से में क़ियाम किया है, किसी रात शुरू हिस्से में क़ियाम किया, किसी रात दरमियानी हिस्से में क़ियाम किया, किसी रात आखिरी रात के हिस्से में क़ियाम किया, उम्मत को ये पैगाम देकर गए हैं कि आपके लिए पूरी रात तहज्जुद क़ियामुल लैल तरावीह पढ़ने का टाइम है। आप किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं, किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं, तरावीह कहिए, क़ियामुल लैल कहिए, तहज्जुद कहिए। और इसीलिए उलमा ने कहा कि इन रकातों की कोई तहदीद भी नहीं है, 30 पर 40 पर 9 रकात, कहा कि जितना चाहे आप पढ़ सकते हैं, इसलिए कि नफिल नमाज है, जैसे उलमा ने कहा। बाज़ उलमा की राय यह है कि उस हदीस के ताल्लुक से कहा कि मेरे नबी ने रमजान और गैर रमजान में 8 रकात से ज्यादा नहीं पढ़ा। दोनों तरह के कौल हैं, बहरहाल नफिल नमाज है, आप जितना चाहे पढ़ सकते हैं, इसमें कोई ये नहीं है। बहरकैफ ये आखिरी अशरा है जो हमसे रुखसत हो रहा है। क़ियामुल लैल की बात है, इंशाअल्लाह सारे लोग क़ियामुल लैल की पाबंदी करेंगे। साथ साथ एक सुन्नत जो हमारे पास है, सुन्नत अल एतिकाफ, एतिकाफ की सुन्नत है, सूरतुल बकरा आयत नंबर 187, जिसमें अल्लाह ताला कहते हैं वला तुबाशिरूहुन व अंतुम आकिफून फिल मसाजिद तिल्क हुदूदुल्लाह फला तक़रबूहा कذلك युबय्यिनुल्लाह आयातिही लिन्नास लअल्लहुम यत्तकून। अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत में बता दिया, और इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने और एक आयत में बता दिया कि हमने वसीयत की ताकीद की इब्राहिम और इस्माइल को, अंतहिरा बैतिया लिल्ताइफीन वल आकिफीन वर्रुकअस सुजूद, कि अल्लाह के घर को पाक व साफ रखें, किसके लिए?
انطہر بیتی للطائفین طواف کرنے والوں کے لیے اور اس میں اعتکاف کرنے والوں کے لیے، رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے، تو معلوم یہ ہوا کہ اعتکاف مسجد میں ہوتا ہے۔ پہلی بات، تو اعتکاف مسجد میں ہوتا ہے اور گھروں میں اعتکاف نہیں ہوتا، چاہے مرد کا اعتکاف ہو چاہے عورت کا اعتکاف ہو، مسجد میں ہوتا ہے، جیسے ان آیتوں سے پتہ چلتا ہے۔ اعتکاف جیسے ہر چیز کا ایک حکم ہوتا ہے، نماز فرض ہے، اعتکاف کا حکم کیا ہے؟ سنت موکدہ ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ آئے تو مدینے میں جب تک تھے اعتکاف کرتے تھے، آپ کے بعد آپ کی بیویوں نے اعتکاف کیا، امہات المؤمنین نے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں بیٹھے اور لیلۃ القدر کو تلاش کرتے رہے، دل جمعی سے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہے، اور امت کو یہ سنت چھوڑ گئے کہ اعتکاف کرو لیکن دل اور جسم سے کرو، صرف جسم کا اعتکاف نہیں ہے۔ انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے، یہ جمعہ صرف میں نے اس سنت کے لیے خاص کیا تھا کہ میں اور آپ سمجھیں کہ اس آخری عشرے میں اعتکاف کیا ہوتا ہے۔ تو پہلی چیزیں معلوم ہوئی کہ اعتکاف مسجد میں ہوتا ہے، اعتکاف سنت موکدہ ہے۔ جس طرح ہر چیز کے سم کنڈیشنز ہوتے ہیں، ویسے اعتکاف کے بھی کچھ شروط ہیں، یہ شرطیں ہیں تو اعتکاف ہیں۔ مسلمان ہونا شرط ہے، تو سبھی جانتے ہیں کہ اعتکاف وہی کرے گا۔ اسی طرح التمیز، یعنی ایسا انسان جو تمیز کر سکتا ہو، ایک دم چھوٹا بچہ آ کر کہے کہ میں اعتکاف میں بیٹھنا چاہتا ہوں کہ نہیں، سمجھ ہونی ضروری ہے کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے۔ اسی لیے ہم اعتکاف میں بیٹھنے والوں سے کہتے ہیں کہ آپ چھوٹے بچوں کو نہ لائیں، چھوٹے بچوں کو اپنے ساتھ نہ رکھیں۔ جب آپ اعتکاف میں ہیں تو آپ اللہ سے اپنے دل کو جوڑیں، اعتکاف کا مقصد ہی یہی ہے کہ ان علائق سے، تعلقات سے 10 دن آپ کو دور رکھا جائے، آپ کی ساری مصروفیتیں اللہ کے ساتھ جڑ جائیں، اس سے آپ کے علائق اور تعلقات ختم ہو جائیں۔ تو یہ شرائط ہیں۔ اور اسی طرح کہا الطہارہ، آدمی پاک و صاف ہو، جنبی نہ ہو، اور عورت حیض و نفاس کی حالت میں نہ ہو، یہ سارے کنڈیشنز بتائے گئے، اور ایک مسجد میں ہو، یہ اعتکاف کے شرائط ہیں۔ اور اسی طرح ہر چیز کی جیسے ارکان ہوتے ہیں، جیسے آپ حج اور عمرہ کے لیے جاتے ہیں تو احرام پہن کے جاتے ہیں، اشہر حرم میں حج کرتے ہیں، ویسے ہی اعتکاف کے لیے نیت ہونا ضروری ہے، آدمی نیت دل سے کرے۔ اور اس کے بعد کہا المکث فی المسجد، اعتکاف کرنے والا مسجد میں ٹھہرے گا، مسجد سے بلا ضرورت باہر نہیں جائے گا کبھی شاپنگ کے لیے۔ ہاں، علماء نے کہا ہے کہ آپ کو کوئی کھانا لا کے دینے والا نہیں ہے تو آپ باہر جا کے کھانا خرید کے لا سکتے ہیں، کسی سے بات چیت نہیں کریں گے، وہاں دوسری چیزیں، کوئی گفٹ خریدنے چلے گئے، بیوی بچوں کو عیدی خریدنے چلے گئے، عید کا تحفہ خریدنے چلے گئے، اعتکاف کرنے والا اس سارے کام نہیں کرے گا، صرف اپنا کھانا خریدنے کے لیے جا سکے گا۔ اس کے بعد جو باتیں یہاں کہی گئی، محظورات الاعتکاف، اعتکاف کے اندر مجھے اور آپ کو کیا کرنا نہیں ہے، تو کہا کہ الخروج من المسجد، آدمی مسجد سے نہیں نکلے گا، اور مباشرت النساء، عورتوں سے تو میل ملاپ کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، اس لیے کہ مرد الگ اعتکاف کرتے ہیں، عورتیں الگ اعتکاف کرتے ہیں۔ لیکن ایک حدیث میں آتا ہے، ام المؤمنین صفیہ بنت حی بن اخطب رضی اللہ عنہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہیں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ ضروری باتیں کر کے واپس جاتی ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو چھوڑنے کے لیے باہر تک آتے ہیں، اعتکاف میں ہیں، لیکن یہ ضروری کام ہے، رات کا وقت ہے، اسامہ بن زید کے مکان میں وہ رہتی تھی، بہت دوری ہوتی تھی، وہاں تک چھوڑنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکلے، اور دو انصاری صحابہ کو دیکھا کہ وہ لوگ دیکھ رہے ہیں رات کے وقت میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی رسلکما، اے دو صحابہ ٹھہر جاؤ، یہ جو رات کے وقت میں اعتکاف میں ہوں، یہ میری بیوی صفیہ بنت حی بن اخطب ہے۔ تو دونوں صحابہ نے کہا سبحان اللہ، اللہ کے نبی،
ये सफाई आप क्यों दे रहे हैं? बोला कि मुझे महसूस हुआ कि शैतान अन्यक्विफी कुलूबी कुमा शै, शैतान तुम लोगों के दिलों में कुछ बात न डाल दे कि इस वक्त अल्लाह के नबी किसके साथ जा रहे हैं। इन शैतान यजरी मजरदम, शैतान खून की तरह इंसान के जिस्म में दौड़ता है। तो बहुत जरूरी है कि हम एक दूसरे से अपना जहन और दिल और दिमाग साफ रखें ताकि शैतान को मौका न मिले कि मैं आपके ताल्लुक से आप मेरे ताल्लुक से गलत सोचें। शैतान इसकी कोशिश करता है ताकि मोमिनों के दिलों में मोहब्बत न रहे, बुग्ज और अदावत पनपे। इसी तरह एक और चीज कहा गया कि जो हालतें औरतों की होती हैं उन हालतों में वो एतिकाफ नहीं कर सकती, जैसे मारूफ है हैज और निफास की हालतें हैं। एक सवाल एक हमारे साथ होता है कि एतिकाफ का फायदा क्या होता है? एतिकाफ में हम बैठते हैं तो एतिकाफ का फायदा क्या होता है? अल्लाह तबारक व ताला ने कुछ इबादतें हमारे लिए ऐसी रखी हैं कि जिसमें हमारा पूरा दिल पूरी तवज्जो अल्लाह से जुड़ जाता है। एतिकाफ का मकसद भी, रोजे का मकसद भी ये है कि हम कम खाएं, कम बात करें, लोगों से कम मिलें ताकि अल्लाह ताला से ज्यादा हमारा ताल्लुक जुड़े। तो एतिकाफ का सबसे बड़ा फायदा यह है कि आप अपने टेंट में रहें, आप अपने कैबिन में रहें, सिर्फ कुरान मजीद की तिलावत करें, दुआएं करें और नफिल नमाजें पढ़ें, अल्लाह ताला से अपने दिल को जोड़ें। यह होता है एतिकाफ दिल का। अगर कोई लोगों से तो अलग हो जाता है, अपने मोबाइल से जुड़ जाता है, तो यह दिल का एतिकाफ नहीं है, जिस्म का एतिकाफ है। यह एतिकाफ अलग है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया, इसलिए कि 100 आदमियों के साथ बैठकर बात करना, अपने मोबाइल के साथ रहना, दोनों सवा सवा बराबर बराबर है, बिल्कुल बराबर है। इसलिए कि पूरी दुनिया आपके हाथ में होती है जब आप अपने मोबाइल के साथ होते हैं, तो एतिकाफ की रूह इससे फना हो जाती है। जरूरत के हद तक आदमी किसी से बात कर ले ठीक है, लेकिन एतिकाफ का मकसद यह है कि आदमी अल्लाह ताला से अपने दिल को जोड़े। इसीलिए वो तन्हाई पसंद होता है, अपने खेमे में अपने टेंट में सिर्फ जिक्र करता है, अल्लाह को याद करता है और दुआएं करता है, नफिल पढ़ता है। इसी तरह एक सवाल हमसे हुआ कि एतिकाफ का सवाब क्या है? कहीं किसी हदीस में एतिकाफ का सवाब है? बोला कि ऐसा कोई हदीस नहीं है जिसमें एतिकाफ का सवाब बताया गया हो। बाज़ ज़ईफ़ हदीसें हैं जिसमें बताया गया कि जो रमजान में एतिकाफ करेगा दो हज दो उम्रों का सवाब मिलेगा, लेकिन हदीस ज़ईफ़ है। इससे बढ़कर क्या चाहिए कि आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल कर रहे हैं। एतिकाफ करने वाला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करता है और अपने आप को अल्लाह से जोड़ लेता है और अल्लाह ताला से जिक्र और अज़कार में मशगूल होता है, खासकर इन हालात में। मैं जितनी आवाज मेरे मुसलमान भाई और बहन सुन रहे हैं, मैं आपको बताऊं, दुश्मनों के अलगार, दुश्मनों की इस तरह की इस्लाम पर हमलों की वजह से, मुसलमानों पर हमलों की वजह से हम मुसलमानों के दिल कमजोर होते जा रहे हैं, हम मुसलमान बुजदिल होते जा रहे हैं। याद रखिए, अल्लाह का जिक्र कीजिए, अल्लाह के जिक्र से आपका दिल मजबूत होता है, दिल मजबूत होता है तो जिस्म मजबूत होता है। यही बात अल्लाह ताला ने सलातुल खौफ सूरतुन निसा में जब जिक्र किया तो कहा कि तुम अल्लाह ताला का जिक्र करो, तुम्हारा दिल मजबूत होगा, दिल मजबूत होगा तो तुम्हारा जिस्म मजबूत होगा, तुम दुश्मन को ललकारोगे, अल्लाह के दुश्मनों से नबर्द आजमा होगे और इस बात पर यकीन रखोगे कि तुम्हें कोई ताकत मिटा नहीं सकती। यह एहसास मुसलमान हर बच्चे में होना चाहिए, वरना याद रखिए, हमारी जाने के बाद जो नस्लें इस मुल्क में पनपेंगी, अगर वो बदअकीदा होंगी तो कैसे इन काफिरों से वो नबर्द आजमा होंगी, कैसे इन काफिरों और फाजिरों का मुकाबला करेंगी? अपने बच्चों को अच्छे अकीदे पर तरबियत दो, उनको औलिया अल्लाह, सलफ सालहीन और खुलफाए अरबा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के आमूस सबक उनको सिखाओ,
ताकि उनका अकीदा मजबूत हो, फौलादी अकीदा लेकर इस मुल्क में जिए और यहां के हालात का मुकाबला कर सकें। दोस्तों अजीजों, ये इन तमाम के पीछे मकसद है कि आप एतिकाफ में हों तो आपका दिल अल्लाह ताला से जुड़े। और इसी तरह मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान में एतिकाफ करते थे, तो क्या जरूरी है कि एतिकाफ के लिए रोजा जरूरी है, शर्त है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज मौके पर शव्वाल में भी एतिकाफ किया, एक मौका ऐसा भी आया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमजान में एतिकाफ के लिए टेंट लगाने को कहा, और जब टेंट लगाया गया तो देखा कि यहां से वहां तक सारे टेंट लगे हैं उनकी बीवियों के। एक बीवी ने देखा कि मैं भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एतिकाफ में बैठती हूं, तो दूसरी बीवी ने भी अपना टेंट लगाया, सारे टेंट लग गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, क्या ये सारे लोग नेकी के लिए एतिकाफ में हैं? ऐसा करो मेरा टेंट हटा दो। कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी कजा शव्वाल में की। तो जमहूर कहते हैं कि मुस्तहब है, अच्छा है कि रोजे की हालत में एतिकाफ हो। वैसे उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा ला एतिकाफ इल्ला बिस्सौम, लेकिन बात सही नहीं है, लेकिन अच्छा है कि एतिकाफ रोजे के साथ हो। इसी तरह एतिकाफ हर चीज के कुछ मकसद होता है। अल्लाह ताला ने रोजे का मकसद कहा कि शायद कि तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो। तो एतिकाफ का मकसद क्या है बताया गया, मैं जितने लोग जो एतिकाफ करने के मुतमन्नी हैं मर्द और ख्वातीन, आपको बता दूं हमारी इबादतें इस मकसद से खाली हो जाती हैं तो बस इबादतें बस ऐसी ही इबादतें हो जाती हैं जो रूह से खाली होती। कहा कि आप लैलतुल कद्र को तलाश करते हैं जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तलाश करते थे, और आखिरी उम्र में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो 20 दिन तक एतिकाफ किया, कुरान का 2 मरतबा दौरा किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एहसास हो चुका था कि दुनिया से जाने का वक्त आ पहुंचा है। आज तो उससे ज्यादा एहसास है, आज पता नहीं कौन खड़े खड़े चले जाए, आज तो कोई गारंटी है ही नहीं, पहले भी नहीं थी अभी भी नहीं, अभी और ज्यादा है। कितनी ऐसी कुर्सियां जिनको हमने यहां बैठे देखा खाली हो गई, और ये मेंबर खतीब मेंबर जो हमसे जुदा हो गए, अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए। और क्या क्या चीजें हमें देखनी, और किस बात का इंतजार मुझे और आपको है, कौन सी गफलत हमें आपको सता रही है, कौन सा अल्लाह से आपने गारंटी लेटर ले रखा है कि आपके पास इतना टाइम है, इतने साल आप जिएंगे, इतने रमजान आप पाएंगे। दोस्तों अजीजों, बहुत कम टाइम हमारे पास है, इसका एहसास आपको होना चाहिए। लैलतुल कद्र को तलाश करने वाले, एतिकाफ में बैठने वाले इस अजीम मकसद को समझ कर बैठें कि आप एतिकाफ इसलिए बैठ रहे हैं कि लैलतुल कद्र को तलाश कर रहे हैं। अल खुलवतु लिल्लाह, अल्लाह ताला के साथ आप खलवत नशीनी चाह रहे हैं, अल्लाह ताला के साथ तन्हाई प्रवेशी चाह रहे हैं कि आप तन्हाई में अल्लाह के साथ बैठें। अल्लाह के साथ तन्हाई अल्लाह वालों को नसीब होती है। यहां हम अपने साथ हैं, घर जाते हैं बीवी बच्चों के साथ हो जाते हैं, बाहर निकलते हैं तो दोस्तों के साथ हो जाते हैं। अल्लाह के साथ खलवत नशीनी आपको मुझे कहां नसीब होती है, एहतिकाफ करने वालों को नसीब होती है, उन मर्द व खवातीन खुश नसीबों को मुयस्सर आती है जो एहतिकाफ में बैठते हैं। इस्लाहुल कल्ब, दिल की इस्लाह हो जाती है। कैसे? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अला व इन फिल जसद मुज़गा इज़ा सलहत सलहल जसद कुल्लु। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दोस्त देखो लोगों खबरदार सुनो, अला व इन फिल जसद मुज़गा, सारे जिस्म में गोश्त का एक छोटा सा टुकड़ा है। मुज़गा कहते हैं एक छोटा सा गोश्त का टुकड़ा जिसे आप दांतों तले चबा सके। कहा वही नफिल जसद मुज़गा इज़ा सलहत सलहल जसद कुल्लु, जब वो अच्छा हो जाता है तो सारा बॉडी अच्छा हो जाता है। उसी को अच्छा करना बहुत मुश्किल है, ये छोटे से टुकड़े को अच्छा करना बहुत मुश्किल है। आप अपने जिस्म को सजा ले सकते हैं फिटनेस के जरिए से, जिम जाकर अपने आप को बना ले सकते हैं कि आप बहुत तनोमन ताकतवर इंसान हैं, लेकिन ये अंदर जो टुकड़ा है, जो सीने में दबा हुआ जो टुकड़ा है, यह नफ्स है, यह कभी नफ्स अम्मारा हो सकता है, कभी नफ्स लवामा हो सकता है। तो यह जो नफ्स है,
ये नफ्स, इसको कहा आलच तो नफ्सी इशरी न सना। सलफ ने कहा कि मुझे 20 साल लग गए अपने नफ्स को अच्छा बनाते हुए। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। नफ्स अम्मारा, नफ्स लवामा, नफ्स अम्मारा, ऐसे जो नफ्स हैं आप उसकी तरबियत कीजिए कि वो आपको नेकी की तरफ ले जाए। ये सबसे बड़ा काम है कि आप अपने दिल को, नफ्स को अच्छा बनाएं, वो खैर की तरफ ले जाए। वो एतिकाफ में बैठने से होता है। अल इनकिता उत्ताम लिल इबादा, जो लोग एतिकाफ में बैठते हैं अपने आप को इबादत के लिए खास कर लेते हैं और उस आयत की वो तफसीर समझते हैं। वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, हमने इंसानों और जिनों को सिर्फ अल्लाह की इबादत के लिए पैदा किया है। आप अपने क्याबिन में बंद हो जाते हैं तो आप अल्लाह की इबादत करते हैं, लेकिन जैसे कुछ हम देखते हैं एतिकाफ इसलिए है कि आप कम खाएं, कम सोएं, दोस्तों से कम मिलें, लेकिन इसका उल्टा हो जाता है। मैं एतिकाफ में बैठ जाता हूं तो दो चार घरों से चार क्यारे जा जाते हैं, हाँ दोस्तों से ज्यादा मुलाकातें भी हो जाती हैं। अरे वो आए सलाम अलैकुम, या आए सलाम अलैकुम, इनसे बातचीत, उनसे बातचीत, सुभान अल्लाह। मैं एतिकाफ में हूं, एतिकाफ में हूं। अरे मकसद ही फौत हो गया, आपका खाना बढ़ गया, आपकी मुलाकातें बढ़ गईं। मैं हदीस की जबान से सुनाता हूं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खाना आपके मुअतकफ में पहुंचाया जाता था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खाना आप जहां एतकाफ करते थे वहां पहुंचाया जाता था। खाने के दस्तरखान नहीं लगते थे, अरे तुम्हें अपना लाओ, उन्होंने अपना लाए बैठ के, ओ सुभान अल्लाह, ये घंटा चल रहा है खाना, इसका ही मकसद नहीं, इससे एतकाफ पूरा नहीं होगा। अल्लाह के नबी का खाना जहां अल्लाह के नबी एतकाफ में हम वहां पहुंचाया जाता है। दोस्तों अजीजो, एतकाफ जिसमें आदमी उसके अंदर तवाज़ो पैदा हो जाता है, वो अपने मौतकफ में जाता है तो बस एक तकिया, एक चादर, अपने घर में हो तो वो इतना ऊंचा गद्दा बेड और दो इतनी इतनी बड़ी एसी और वो इतना आराम, वो सारी चीजें भूल जाता है, उसके अंदर तवाज़ो हो जाता है। अल्लाह के नबी सल्लम के लिए वही हसीर बिछाया जाता था। आप एतकाफ में जाते हैं तो आपके अंदर तवाज़ो आ जाता है, आप अपना बिस्तर भूल जाते हैं, अपना बेडरूम, वो बड़ा बेडरूम भूल जाते हैं कि इधर से बीवी तोशा ला रही, उधर से बच्चे कुछ पका के ला रहे हैं, ये सारा आप भूल जाते हैं, अल्लाह से अपना ताल्लुक जोड़ लेते हैं, इसीलिए एतकाफ है। और इसी तरह ये बात भी कही कि हिफ्ज़ुस सियाम, आदमी के रोजे की हिफाजत हो जाती है। आखिरी अशरे में आप एतकाफ में आ जाते हैं तो आपके रोजे की हिफाजत हो जाती है, आप ऐसी वैसी चीजें नहीं देखते हैं। तो इसी तरह कहा कि इसमें बहुत सारी चीजों का जिक्र किया, हमारे पास उतना टाइम नहीं होता। जो शख्स एतकाफ में होता है कि मस्जिद में ठहरने की अहमियत को जानता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप, हम तो ऐसे तो बैठते नहीं हैं, नमाज जैसे ही खत्म होती है हम तो निकल जाते हैं, लेकिन एतकाफ में बैठने वाला मस्जिद में रहता है, उसके लिए फरिश्ते दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा ग़फिर लहू, अल्लाहुम्मा रहम। जब तक आदमी एक नमाज से दूसरे नमाज के इंतजार में है, अल्लाह के फरिश्ते उसके लिए दुआ करते हैं। नमाज पढ़ने के बाद आदमी अपनी जगह बैठा है और उसे कोई तकलीफ नहीं है। और बात है, कुछ लोग नीचे नहीं बैठ सकते, नमाज के बाद उठकर कुर्सी पर बैठ जाएं तो वो भी उसी हुक्म में आते हैं। कहा कि अल्लाह के फरिश्ते उनके लिए दुआ करते हैं। और इसी तरह कहा कि एतिकाफ में बैठने वाला बहुत सारी गलत आदतों से भी बच जाता है, बहुत सारी गलत आदतों से बच जाता है। किसी को बीड़ी सिगरेट की आदत है, एतकाफ में बैठा है तो वह आदत से बच जाएगा, हाँ ज्यादा बातें करने की आदत है तो उससे बच जाएगा, और कयामुल लैल में खड़ा हो सकेगा, मस्जिद में है कयामुल लैल में वो पालेगा, अपने वक्त को कुरान मजीद की तिलावत में गुजारेगा और अपना ताल्लुक अल्लाह तबारक व तआला से वो जोड़ लेगा। तो ये चंद बातें थी जो एतकाफ के ताल्लुक से थी। तो मैं आखिर में कुछ बातें एतकाफ में बैठने वालों के लिए खास कर एक नसीहत करना चाहता हूं कि अभी मस्जिदों वाले जो जिम्मेदारान हैं परेशान हैं कि इस सुन्नत को कैसे जिंदा रखें, खासकर औरतों के लिए और उससे ज्यादा मर्दों के लिए। एतकाफ में जैसे मैंने बड़ी तफसील आपको बताई, मकासिद बता दिए,
असरार बता दिए, अल्लाह के नबी का तरीका बता दिया एतिकाफ में कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने एतिकाफ में हैं, अपने जगह पर हैं, क्याबिन में हैं, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद की तिलावत और जिब्रील से कुरान सुना रहे हैं, उनसे सुनते और सुनाते हैं, और मुदारसा हो रहा है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की इबादत में लगे हुए हैं। तो जो लोग भी एतिकाफ में हैं, अल्लाह अल्लाह इस बात को अपने जहन में रखें, अल्लाह से दिल जोड़ने के लिए आप एतिकाफ में हैं, बच्चों से दूर रहें। दूर रहने का मतलब है कि एक आध बार बच्चे से देख लिया, ठीक है, बैठे घंटों घंटों बैठे हैं, बातें कर रहे हैं, तो फिर अल्लाह से आपका दिल नहीं जुड़ा है, अल्लाह ताला से आपका दिल नहीं जुड़ा है। इसी तरह खाने की जो मजलिसें चलती हैं तो इसका भी नुकसान होता है, और उसके बाद कभी ताल्लुकात भी खराब हो जाते हैं। दिल अल्लाह से नहीं जुड़ेगा तो हर चीज से जुड़ेगा, दिल अल्लाह से नहीं जुड़ेगा तो शैतान फितना फसाद फैलाएगा। शैतान तो यह चाहता है कि तुम्हारे दिलों में नफरतें डाले। तो कभी एहतिकाफ में बैठने वाले खुद आपस में लड़ पड़ते हैं, ताज्जुब होता है, अरे एहतिकाफ में बैठकर लड़ाई कैसे हुई। यही सबब है कि आपने दिल को अल्लाह से तोड़ा, दिल शैतान से जुड़ गया। आदमी कोशिश करनी चाहिए, मैं एहतिकाफ में हूं, अल्लाह से दिल जोड़ने के लिए आया हूं, और दिल जमाई के लिए आया हूं, अल्लाह की इबादत के लिए आया हूं, तिलावत कुरान के लिए आया हूं, जिक्र के लिए आया हूं, अपने दिल को मजबूत करने के लिए आया हूं, और मस्जिद से अपना ताल्लुक जोड़ने के लिए आया हूं, फरिश्तों की दुआएं लेने के लिए आया हूं, तो ऐसे कामों में मैं रहूंगा, दूसरे कामों में मैं नहीं रहूंगा, इसका आदमी को लिहाज करना चाहिए। दोस्तों, अजीजों, माँ और बहनों, अभी चंद दिन हमारे पास हैं, ये रातें बड़ी मुकद्दस हैं, ये दिन बड़े खैर व बरकत हैं, इसकी अहमियत को समझें, अपने ईमान की तजदीद करें। अल्लाह ताला मुझे और आपको इसकी तौफीक दे। बहुत खुश नसीब हैं वो लोग जो एतिकाफ में जाने वाले हैं, लेकिन इन बातों को, इन पंद व नसाइह को अपने साथ लेकर चलें, ताकि आपका एतिकाफ अल्लाह के पास मकबूल हो। अल्लाह ताला सबकी इबादतों को कबूल फरमाए। ऐ इलाहुल आलमीन, जितने लोग बैठे हैं, या अल्लाह इनके माल और दौलत में बरकत दे, या अल्लाह इनकी इबादतों को कबूल फरमा, या अल्लाह इनके सदक़ात व खैरात को कबूल फरमा, या अल्लाह हम तमाम के मरहूमीन की बख्शिश फरमा, या अल्लाह उनके कब्रों को नूर से भर दे, या अल्लाह गिनती की जो चंद दिन हैं, या अल्लाह उसमें रमज़ान की मुकम्मल तैयारी करने की तौफीक अता फरमा, या अल्लाह आलम इस्लाम के वो तमाम मुसलमान जो काफिरों, जालिमों, जाबिरों के कहर का शिकार हैं, या अल्लाह उनका तू गैबी मदद करने वाला बन जा, या अल्लाह तू उन तमाम मासूम मुसलमानों की मदद फरमा, या अल्लाह उन तमाम मासूम मुसलमान नौजवानों की मदद फरमा जो इस मुबारक मौके पर जेलों में बंद हैं, या अल्लाह तू उनका मददगार और नासिर बन जा। आमीन। सदकल्लाहुल अलीउल अज़ीम व नफ़ानी वैयाकुम बिदायात वज़िक्र हकीम इन्नहु तआला जवादुन मलिकुन करीमुन बर्रऊफुर रहीम। الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم فان خير الامور عوازمها وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى واولى وعز وجل واتم واهم واكبر